हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र कुमार, जितेंद्र गोट फॉर्म से। आज आपके लिए एक सोजत का बच्चे का लोट लेकर आए हैं। जो 5 बच्चे हैं, ये पांचों बकरियां फीमेल है। पांचों बकरियां फीमेल है। जो भी भाई इंटरेस्टेड हो तो स्क्रीन पर जितेंद्र भाई का नंबर दिए हुए हैं, तो आप कांटेक्ट कर सकते हो और माल मंगा सकते हो। और एक जो भी भाई अपने YouTube चैनल पे नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। बाजू में बेल आइकन है, बेल आइकन पे क्लिक करें। इससे होगा ये, जब भी नई वीडियो पोस्ट होगी उसकी नोटिफिकेशन एंड जानकारी आपको मिल सकेगी। और ऐसी हर गोट ब्रीड आपको मिलती रहेगी इस चैनल पे। एक बार मैं अपना फार्म का लोकेशन आपको सेंड कर देता हूँ। अपना फार्म राजस्थान में अजमेर ज़िले में है। अजमेर ज़िले के रेलवे स्टेशन से 10 किलोमीटर दूरी माकड़वाली गाँव के अंदर अपना फार्म है। ये देखिए, बड़ी नाइस क्वालिटी के अंदर पूरा वाइट माल है और विदाउट सींग की बकरियां हैं। ये पूरा पिंक स्किन के अंदर ये बकरी देखिए। ये करीबन 4 महीने की बकरी है। ये देखिए, सींग है लेकिन सींग भी इसके पूरे पिंक है। पूरा पिंक बच्चा है ये देख लीजिए आप। क्वालिटी के अंदर है। और आपको ये क्वालिटी कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये सोजत का क्वालिटी कैसा लगा। देखिए, इस पे थोड़ा हल्का सा धब्बा है, ब्राउन धब्बा। बाकी पूरा बकरी वाइट है और पिंक स्किन के अंदर है।